व्हाट्सअप पर आपको कोई मैसेज वगैरह आते हैं, उसके नोटिफिकेशन तो आपके पास आ जाते हैं, बट जो नोटिफिकेशंस होते हैं, मैसेजेस वगैरह होते हैं, उनकी आपको जो है साउंड सुनाई नहीं देती है, मतलब साउंड आपको नहीं आती है। तो ऐसे में आपको क्या करेंगे, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जो आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम हो रही है, आपके व्हाट्सअप पर कोई भी नोटिफिकेशन आता है बट आपको आवाज़ नहीं आती है, साउंड नहीं आता, तो उसके लिए आपको क्या करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ से अपने व्हाट्सअप को एक बार बैकग्राउंड से हटाना है, देन उसको ओपन करना है। जैसे आप ओपन करेंगे, यहाँ पर ऊपर की तरफ 3 डॉट आपको देखने को मिल रहे हैं, इन 3 डॉट पर आपको क्लिक करना है। 3 डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद नीचे आपको नोटिफिकेशन का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन की जितनी भी सेटिंग होगी देखने को मिल जाएंगी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा मैसेजेस नोटिफिकेशन, इस पर आपको क्लिक करना है नोटिफिकेशन टोन पर। और यहाँ से आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे कि आप जो है यहाँ पर कहीं से भी अपनी कोई भी टोन यहाँ पर उठा सकते हैं, नोटिफिकेशन टोन। तो आप म्यूज़िक में चले जाइए या फिर थीम में चले जाइए। अगर आपके फाइल मैनेजर में पड़ी है आपकी कोई टोन, तो वहाँ से आप ले लीजिए। तो सपोज़ कर लीजिए आपका यहाँ पर है म्यूज़िक में, तो कोई भी म्यूज़िक उठा लीजिए। यहाँ पर कोई म्यूज़िक नहीं है फ़िलहाल के लिए, आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पर चूज़ करता हूँ थीम्स में। थीम्स में आने के बाद यहाँ पर बहुत सारी म्यूज़िक टोन्स आपको देखने को मिल जाएंगी। काम पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर इसको मैं यूज़ करने के लिए सिलेक्ट टोन पर क्लिक करके ओके कर दूँगा, तो ये लग जाएगी। तो ये काम आप कर सकते हैं यहाँ से। ऐसे ही आपका जो नोटिफिकेशन टोन है आपको यहाँ पर फिक्स हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जब भी कोई मैसेज नोटिफिकेशन आएगा, आपको यहाँ पर उसकी साउंड सुनाई देगी। तो फिर से नोटिफिकेशन में आ जाता हूँ और यहाँ पर सेकंड काम आपको क्या करना है, नीचे वाइब्रेटर है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद शॉर्ट या फिर लॉन्ग पर क्लिक कर लीजिए, आपकी मर्जी है, और ओके कर दीजिए। यहाँ से ये करने के बाद अब आपको यहाँ पर क्या करना है, फिर भी आगे अगर आपको नोटिफिकेशन टोन सुनाई नहीं दे रही है, तो ऊपर की तरफ 3 डॉट है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद रीसेट नोटिफिकेशन है, इस पर क्लिक करिए और जो भी आपकी नोटिफिकेशन थी, मतलब इस सेटिंग को नोटिफिकेशन की रीसेट कर लीजिए। रीसेट पर मैंने क्लिक कर दिया। अब आप देख सकते हैं ऐसे आपकी जो है अगर कोई सेटिंग्स वगैरह में गड़बड़ होगी तो वो सॉल्व हो जाएगी। पहले जैसे आपका मोबाइल व्हाट्सअप होगा वैसे सही हो जाएगा। तो ये आप काम कर सकते हैं। और उसके बाद डायरेक्टली फिर आपको प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको व्हाट्सएप को सर्च कर लेना है। तो व्हाट्सएप को सर्च कर लेते हैं। अब यहाँ से व्हाट्सएप को आपको अपडेट कर लेना है, अगर आपको व्हाट्सएप का अपडेट शो कर रहा है तो बस यही काम आपको करना होगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी नोटिफिकेशन से रिलेटेड। बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय, टेक केयर, लव यू।